वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। हमें पूर्णिमा जी का ईमेल आया है। उन्होंने लिखा है कि उनकी पोस्टिंग रशिया हो गई है और यहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, जिसके कारण मुझे जुकाम, खांसी और इस तरह की काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। कोई ऐसा उपाय बताएं जो मैं नॉर्मल रूटीन में ले सकूं, जिसका सेवन करने से मुझे ये ठंड से निजात मिल सके और ये जो मुझे प्रॉब्लम हो रही है खांसी वगैरह की या जुकाम की, ये सब ना हो। तो प्रिकॉशनरी मेजर में मैं क्या ले सकती हूँ? पूर्णिमा जी देखिए, बहुत आसान सी एक चीज़ बताता हूँ, आपके घर में होती है। 1 चम्मच लौंग ले लें, उतने ही सेम क्वांटिटी में लगभग दालचीनी ले लें और 1 चम्मच काली मिर्च ले लें। इसमें लगभग 2 इंच 20 से 30 ग्राम के करीब अदरक को कुचल के अच्छी तरह से, ये चीज़ें 1 लीटर पानी में आपको उबाल लेनी है और अच्छी तरह से उबालना है इसको 10-15 मिनट, जब तक कि पानी आधा लीटर ना रह जाए। जब पानी आधा लीटर रह जाए तो उसको छान लेना है और छान के रख देना है हल्का गुनगुना होने तक। उसमें फिर आपको मिलाना है 2 चम्मच शहद और ये शहद मिलाने के बाद आप ये पानी गुनगुना ही सेवन कर लें। अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी वासी की प्रॉब्लम है तो इसका आप अगर गुनगुना ही पी लेंगे तो वो आपको इमीडिएटली रिलीफ देगा। अब आपने कहा है कि वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है और आप कोप अप नहीं कर पा रही हैं वहाँ की सिचुएशन से, तो आपको क्या करना है, ये पानी आप ज़्यादा क्वान्टिटी में बना लें, रोज़ बना लें। डेली सुबह उठती हैं तो सुबह ये बना के लगभग आधा लीटर अपने पास, आधा लीटर से 1 लीटर तक आप रख सकती हैं अपने पास। और ये जब भी आप कुछ खाती हैं, समझिए आपने नाश्ता किया, उसके बाद इसको आपको लगभग 3 से 4 घूंट इसका इस्तेमाल करें। आप सुबह भी आप 1-2 घूंट पानी खाली पेट भी इसका ले लें और ये रेगुलर आपको जब जब प्यास लगे 2-2 घूंट पानी इसका आप सेवन करते रहें। तो वहाँ का जो एटमॉस्फेयर, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती है, काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ है, तो उससे जो है आपकी जो इम्यून सिस्टम है, आपकी जो बॉडी है, वो इतनी हीटअप हो जाएगी, तैयार हो जाएगी कि वहाँ पे आप आराम से एडजस्ट कर पाएंगी। आपको जो ठंड लगने की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी, क्योंकि इंडिया काफ़ी गर्म होता है और वहाँ पे जाने के बाद अचानक से जो चेंजेस होता है उसके कारण बॉडी एडजस्ट नहीं कर पाती है। तो इसका सेवन करते रहें आप, तो इससे आपकी बॉडी यूज टू हो जाएगी वहाँ के एटमॉस्फेयर में रहने के लायक। और इसके अलावा क्या करना है आपको, पानी नॉर्मल ना पिए। फ्रिज का पानी तो उनको पीना ही नहीं है, रशिया में तो फ्रिज का पानी क्या पीते होंगे, लेकिन नॉर्मल पानी नहीं पीना है आपको, गुनगुने पानी का सेवन करें। जब आप ऑफिस में हो तब अगर नहीं है पॉसिबल तो आप नॉर्मल पानी पी सकती हैं, लेकिन जब भी नॉर्मल पानी पिए साथ में 2 घूंट जो मैंने ये बताया है, आप जो पानी बना के लेके जा रही हैं, लौंग, काली मिर्च, अदरक और दालचीनी का, इसके 2 घूंट का आप सेवन कर लें। और ये साथ में जब भी आप घर पे हैं तो गुनगुने पानी का सेवन करें। आप देखिए, आपको लगेगा ही नहीं कि आप रशिया में हैं, आपको लगेगा आप इंडिया में ही हैं। बिल्कुल सर्दी जुकाम की जो भी प्रॉब्लम है वो सारी दूर हो जाएगी। बाकी हमारी कामना तो यही है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें।